टुडे वी विल डिस्कस ऑन द टॉपिक ऑफ विंड यानी हवा। मूविंग एयर इज कॉल्ड विंड। अगर हवा अगर घूम रहा है तो उसको हम क्या कह रहे हैं, कहेंगे विंड। द स्पीड ऑफ द विंड मे वेरी फ्रॉम 5 to 10 किलोमीटर जेंटल ब्रीज एंड 100 700 to 800 किलोमीटर टोर्नेडो। द स्पीड एंड द डायरेक्शन ऑफ द विंड इज इफेक्टेड बाय द फॉलोइंग फैक्टर्स। और ये हमारे स्पीड जो है, स्पीड ऑफ द डायरेक्शन ऑफ विंड जो है वो इफेक्ट करेगा हमारे लोकेशन ऑफ द अर्थ, रोटेशन ऑफ द अर्थ, लोकेशन, कंडीशन एंड हाइट फ्रॉम द ग्राउंड। इन सब पे क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। वार्म एयर इज लाइटर। जब वार्म एयर क्या होगा, लाइटर हो जाएगा एज इट राइजेज, तब ये उड़ने लग जाएगा, है ना। इट्स क्लोज एंड स्प्रेड, तब ये धीरे धीरे कूल भी होने लगेगा जब ये फैलेगा। वंस इट इज़ कूल, जब वो कूल हो जाएगा, द एयर स्टार्ट मूविंग बैक टू द अर्थ। दोबारा जो एयर हमारे अर्थ पे दोबारा आने लग जाएगा। फर्स्ट द रीजन फ्रॉम वेयर द अर्थ राइज, जहाँ से ये एयर आया है, जहाँ से एयर ये राइज हुआ है, एन एरिया ऑफ द लो प्रेशर इज क्रिएटेड, वहाँ पे लो एरिया प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। द रीजन वेयर द एयर शिंक, जहाँ पे एयर नहीं है, एन एरिया ऑफ द प्रेशर या हाई प्रेशर इज क्रिएटेड, वहाँ पे क्या हो जाएगा, हाई एरिया प्रेशर क्या हो जाएगा वहाँ पे क्रिएट हो। सिंस द एटमॉस्फेरिक कॉन्स्टेंटली वर्क टू द रिस्टोर बैलेंस, ऐसे ही जो हमारा एटमॉस्फेयर बैलेंस बना के रखता है। हैवियर एयर फ्रॉम अ हाई प्रेशर, अगर हैवियर एयर होगा तो यानी हैवियर प्रेशर होगा। रीजन मूव टू टेक्स प्लेस द स्पेस ऑफ वार्म एयर इज इन द लो प्रेशर एरिया। द मूविंग एयर इज टर्म्ड एज विंड। तब ये जो हवा लगातार जो चलायमान हो रही है इसको हम विंड बोलते हैं। विंड करंट, विंड करंट क्या होता है, विंड के अंदर भी करंट होता है यानी कि तीव्रता। द हीटिंग ऑफ द अर्थ इज डिफरेंट इन डिफरेंट प्लेस, और हर जगह का जो हीटिंग एरिया है अर्थ का अलग अलग होता है। क्यों होता है, दिस इज बिकॉज ऑफ टू रीजन, दो कारण से। द सर्फेस ऑफ द अर्थ इज डिफरेंट इन डिफरेंट प्लेस, यानी हर जगह का जो प्लेस है, यानी सब हर जगह का जो टेम्परेचर है अलग अलग होता है। इट इज़ कवर्ड विथ ओशन, फ्लैट लैंड एंड माउंटेन्स। अनदर फैक्टर इज दैट द रे ऑफ सनफॉल स्ट्रेट, यानी सीधा ही उस एरिया पे पड़ता है। कुछ एरिया पे ऐसा है सीधा ही सन का रे पड़ता है, और कुछ एरिया ऐसा है जहाँ पे स्लांटिंग एरिया में, स्लांटिंग डायरेक्शन में वहाँ पे रे पड़ता है। and therefore air above the surface observe different amount of heating resulting, इसी वजह से हर एरिया में जो हीटिंग का जो रिजल्ट है वो अलग अलग आता है इन डिफरेंट टेम्परेचर डिफरेंट प्लेसेस। विंड करेंट्स आर जनरेटेड इन द फॉलोइंग सिचुएशंस। अब ये कैसे हर जगह का विंड करंट अलग अलग है, चलिए हम जानते हैं। फर्स्ट अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल, जैसे मान लीजिए जहाँ पे हीटिंग नहीं पहुँच रही है, कहाँ पे, इक्वेटर और पोल के बीच में। एज वी ऑलरेडी नो द रीजन अराउंड द इक्वेटर आर हीटेड अराउंड बाय द डायरेक्टली रे बाय द सन। द एयर इन दिस रीजन गेट हीटेड एंड राइज एंड कूलर एयर, यानी कि जो एयर है यहाँ पे अगर हीट हो रहा है तो क्या होगा, राइज भी होगा, और उसके बाद एयर कूलर भी होगा। कब, जब 0 से 30 डिग्री उसका लैटिट्यूड होगा ऑन द आइदर साइड ऑफ द इक्वेटर मूव्स इन इट। द विंड ब्लो फ्रॉम द नॉर्थ एंड साउथ, कब, जब विंड कब ब्लो, कब कौन सी डायरेक्शन ब्लो करेगा, नॉर्थ टू साउथ टुवर्ड द इक्वेटर, है ना। अब नेक्स्ट द रीजन अराउंड द अर्थ, कब, द रीजन अराउंड द अर्थ अराउंड द नॉर्थ एंड द साउथ पोल, जब ये नॉर्थ या साउथ पोल में होगा, आर कोल्डर एज द सन रे, तब ये क्या होगा, इसका एरिया कोल्डर रहेगा। एज द सन रे स्लांट द मूव इन द रीजन, वहाँ पे जो है स्लांट डायरेक्शन में सन रहेगा, इसलिए एज ए रिजल्ट कोल्ड विंड रस्ट नॉर्थवर्ड फ्रॉम द साउथ पोल, तब जो कोल्ड विंड है वो नॉर्थवर्ड से साउथ पोल की ओर और साउथ वर्ड से लेके नॉर्थ पोल की ओर वो जनरेट एयर करेगा, जनरेटेड बाय द राइजिंग वार्म एयर एट एल्टीट्यूड एट of about 30 डिग्री। द फ्लो ऑफ द विंड इज़ नॉट एग्जैक्टली वर्टिकली, कभी भी जो फ्लो विंड होता है कभी भी एग्जैक्टली वर्टिकली नॉर्थ या फिर साउथ डायरेक्शन में, और फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ डायरेक्शन में कभी भी हम इसको नहीं देख सकते हैं। ए फिगर ए चेंज इन द डायरेक्शन ऑफ विंड इज ऑब्जर्व ड्यू टू द रोटेशन ऑफ द अर्थ, हम तभी देख सकते हैं इस विंड का डायरेक्शन चेंज को जब ये रोटेशन हमारा अर्थ जब ये होगा। अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड द वाटर, you have read in chapter number 5 that land and sea breeze blow before the land heats up more, ये नहीं आपने पढ़ा होगा चैप्टर नंबर 5 में कि लैंड अगर हीट करेगा
मोर ड्यूरिंग द डे, कब, डे समय में, बट कूल डाउन फास्ट एट द नाइट, और रात के समय में उसका जो टेम्परेचर धीरे धीरे डाउन हो जाता है। ड्यूरिंग द हॉट समर के अंदर लैंड इन इंडिया बिकम्स वार्मर देन द सी, यानी कि लैंड हॉट समर में लैंड जो है इंडिया का वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है। कब, जब सुबह का मौसम होता है और शाम में धीरे धीरे वो ठंडा होने लग जाता है। द एयर मूव ओवर द एयर मोर लैंड, यानी कि द एयर ओवर लैंड बिकम्स हीटेड अप एंड राइज, created a low pressure region. Wind from the sea consequently blow into lands, और these winds come from the southward direction, और ये wind कहाँ से आते हैं, साउथवर्ड डायरेक्शन, bring moisture, और साथ में moisture भी लाते हैं, with them from the Indian Ocean, और कहाँ तक लेके जाते हैं ये, अपने इंडियन ओशन तक। दे ब्रिंग रेन टू ऑलमोस्ट ऑल पार्ट ऑफ द इंडिया, तभी हर जगह भारत में क्या क्या होता है, बारिश आती है। दिस विंड पैटर्न इज नोन एज साउथ वेस्ट मानसून, तब हम इसको साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं। इन विंटर के समय में द सी इज़ वार्मर, द सी क्या होता है, बहुत ज़्यादा गर्म होता है, रिगार्डिंग टू लैंड, एंड द डायरेक्शन ऑफ द विंड इज रिजर्व, तब ये डायरेक्शन क्या होता है, रिजर्व हो जाता है, उल्टा हो जाता है विंड का। दे फ्लो फ्रॉम द लैंड टू सी, तब ये लैंड की सी की ओर मूव करता है। दिस विंड पैटर्न इज नोन एज नॉर्थ ईस्ट मानसून, तब हम इस पैटर्न को नॉर्थ ईस्ट मानसून बोलते हैं। इट डज नॉट कैरी मच वाटर, ये ज़्यादा अपने साथ पानी नहीं लाता है, बट डज ब्रिंग स्मॉल अमाउंट ऑफ रेन इन विंटर, तब ये कम बारिश लेके आता है, कब, विंटर में। दिस विंड आर नोन एज मानसून विंड, तब हम इसको विंटर मानसून विंड इसको कहते हैं। थैंक्स अ लॉट, फिर मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में विथ नेक्स्ट टॉपिक के साथ।